दोस्तों वीडियो स्टार्ट होने से पहले आप ये साउंड सुनो। This call is now being recorded. तो सुना दोस्तों आपने, ये है गूगल डायलर। और गूगल डायलर की बहुत बड़ी समस्या है, जिसमें जब भी आप किसी को कॉल करते हो और अगर कॉल को रिकॉर्ड करते हो तो वहाँ कुछ इस प्रकार का साउंड आता है। अब अगर आप इस प्रकार की साउंड को बंद करना चाहते हैं तो आज हम इस छोटे से वीडियो के अंदर कोशिश करेंगे ऑफिशियल तरीके से गूगल डायलर के अंदर कैसे नोटिफिकेशन कॉल रिकॉर्डिंग का बंद कर सकते हैं। तो बिना समय वेस्ट किए वीडियो स्टार्ट करते हैं। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है राहुल, आप हमारा चैनल देख रहे हैं टेक्निकल टॉक हिंदी। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगता है, वीडियो को लाइक ज़रूर करें। प्रॉब्लम सोल्व होता है या नहीं कमेंट करके ज़रूर बताएं। इसके अलावा चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि हमें आपके सपोर्ट की ज़रूरत है। तो दोस्तों ये है मेरा Redmi Note 10 Pro, जिसमें गूगल डायलर ऑफिशियली तरीके से Redmi की तरफ से आता है। अब इसमें आता है गूगल डायलर और उसमें कभी भी मैं कॉल रिकॉर्डिंग करता हूं तो सामने वाले को नोटिफिकेशन चला जाता है कि आपका कॉल रिकॉर्ड किया जा रहा है। तो अभी मैं आपको एक डेमो दिखाता हूं। मैं कंपनी के नंबर 198 पे डायल करता हूं। तो अभी मैं आपको दिखाता हूं डायल करके। तो ये जियो के कस्टमर केयर पे कॉल कनेक्ट हो गया है। अब यहाँ पे आप देख रहे होंगे कॉल रिकॉर्डिंग वाला फीचर्स। अब अगर मैं इसको ऑन करता हूँ तो क्या आपको आवाज़ आएगी वो आप सुनना। This call is now being recorded. देखा, सुना आपने दोस्तों। अब अगर इसको मैं बंद भी करता हूँ तो बंद करने पे भी आपको ये सुनाई देगा। Call recording has now ended. अब करना क्या है दोस्तों, तो इसके लिए बहुत सिंपल सेटिंग है। ज़्यादा समय वेस्ट ना करते हुए हम चलते हैं। गूगल डायलर इस तरीके से ओपन हो जाएगा। आप जाएंगे ऊपर तीन डॉट पे आपको यहाँ पे सेटिंग का ऑप्शन दिखाई देगा। आप यहाँ दोस्तों सबसे पहले ध्यान रखना है आपका फ़ोन लेटेस्ट सॉफ्टवेयर में अपडेट होना चाहिए। दूसरा, गूगल प्ले स्टोर पर जाइए, गूगल डायलर ऐप को आप अपडेट कर लीजिए। जो भी लेटेस्ट अपडेट है उसमें आप अपडेट करना ज़रूरी है। सेटिंग पे क्लिक करेंगे। ये मैंने सेटिंग ओपन किया। फिर यहाँ पे बहुत सारे फीचर्स आपको देखने को मिलेंगे। इसमें एक फीचर देखने को मिलेगा कॉल रिकॉर्डिंग। तो ये कुछ इस प्रकार का कॉल रिकॉर्डिंग वाला पूरा मेन्यू खुल जाएगा। तब आपको क्या करना है, कॉल रिकॉर्डिंग में सबसे नीचे चले जाना है। आप याद रहे, अगर आपको ऑटोमेटिक कॉल रिकॉर्डिंग ऑन रखना है तो इसको चालू रख सकते हैं। इसको चालू करने से जैसे ही कॉल कनेक्ट होगा, अननोन नंबर है, सेव नहीं है, रिकॉर्डिंग चालू हो जाएगा, चाहे वो इनकमिंग हो चाहे आउटगोइंग हो। अब इसके अलावा हमें जो चाहिए वो है प्ले ऑडियो टोन इंस्टेंट ऑफ डिस्क्लाइमर। अगर मैंने इसको ऑन कर दिया दोस्तों, कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस है, उसको आपको एक्सेप्ट करना होगा। अब अगर मैं इसको ऑन कर दिया है और अब अगर मैं कॉल करूंगा तो सामने वाले व्यक्ति को एक प्रकार का टोन सुनाई देगा। अब आप याद रखें, ये हमारा चैनल है, इसको सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। अगर आपका प्रॉब्लम हल होता है, वीडियो लाइक तो जरूर करिए अगर आपका प्रॉब्लम हल होता है। तो अभी मैं दोबारा से यहाँ पे कॉल लगाता हूँ। अब हम देखते हैं क्या चेंजेस आया है। ये मैंने कर लिया लाउड स्पीकर ऑन। अब आप सुनिएगा। सुना आपने, इस प्रकार का टोन का आवाज आता है यहाँ पे। देखिए, बहुत स्वीट सी एक टोन सुनाई देती है यहाँ पे। तो ये काफी अच्छी बात है। देखो, मैं एक बार फिर से चालू करके सुनाता हूँ आपको। बस, तो यही तरीका है। अब आपको बस इसके लिए ध्यान रखना, अपना गूगल डायलर जो ऐप है बस इसको अपडेट रखना है। फिर भी अगर आपको वीडियो में कोई प्रॉब्लम लगती है कमेंट करके पूछिए। वीडियो अच्छा लगता है वीडियो लाइक जरूर करें। हाँ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए, क्योंकि हमें सपोर्ट की ज़रूरत है। तो देखा दोस्तों, कितने आसान तरीके से ऑफिशियली अपडेट के थ्रू आप गूगल डायलर के अंदर जो कॉल रिकॉर्डिंग नोटिफिकेशन है उसको बंद कर सकते हैं। उम्मीद है प्रॉब्लम हल हुआ होगा। वीडियो को लाइक ज़रूर करें अगर वीडियो अच्छा लगा। अगर आपका कोई भी प्रॉब्लम है प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। प्रॉब्लम हल हो गई है तो भी कमेंट करके ज़रूर बताइए। वीडियो में अगर आप नए हैं, चैनल पर पहली बार आए, चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।